इस वीडियो में बात करने वाले दोस्तों देख सकते हैं मैंने स्प्लेंडर का टायर खोल रखा हूँ। देख सकते हैं जो इसके पिछले ब्रेक शू दोस्तों बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी चूं चूं जब ब्रेक मारते हैं और अचानक से ब्रेक चिपक जाते हैं। दोस्तों इसमें ब्रेक शू खराब नहीं होता है, अभी आपको हम बताएंगे। इसके लेदर के ऊपर देखें दोस्तों कितनी ज़्यादा मैल चढ़ गई, देख सकते हैं। अभी आपको हम दिखाएंगे ये कैसे बंद हो जाएगी आवाज़। तो दोस्तों इस पे देख सकते हैं चिकनापन आ गया। दोस्तों देख सकते हैं इसमें हम रेगमाल मारेंगे, देख सकते हैं। इससे क्या होता है दोस्तों ब्रेक भी सही तरीके से लगेंगे और जो आवाज़ आती है चूं चूं की आवाज़ भी नहीं आएगी। इसके ऊपर की लेदर हार्ड हो जाता है दोस्तों, जैसे कि बाइक भीग जाती है और बारिश में दोस्तों, तो इसलिए इसके लेदर जो होते हैं वो हार्ड हो जाते हैं, देख सकते हैं। अभी आपको हम दिखाएंगे, देख सकते हैं इस तरह से रेगमाल मारने से क्या होता है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों मैंने रेगमाल लेके एक साइड घिस दिया, एक साइड नहीं घिसा, देख सकते हैं। जो इसकी मैल होती है देख सकते हैं यहाँ मैल चढ़ जाती है, इसलिए यहाँ पे चिकनापन हो जाता है, इसका लेदर बहुत ज्यादा हार्ड हो जाता है, इसलिए आवाज आने लगती है। सारे में रेगमाल घिस के जब इसे हम लगाएंगे जब आवाज ये बंद हो जाएगी दोस्तों, देख सकते हैं। मैं सारे में रेगमाल घिस के अभी आपको हम दिखाएंगे, देख सकते हैं इस तरीके से आवाज करना बंद हो जाएगा। जो ब्रेक चिपकते हैं अचानक से वो भी बंद हो जाएगा। दोस्तों वीडियो में कुछ जानकारी मिली, वीडियो लाइक करें, शेयर करें। दोस्तों चैनल पे नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करें ऐसे शॉर्ट वीडियो देखने के लिए।